अस अस्सलाम वालेकुम मेरे दोस्तों, और क्या हाल है। ये देखिए, बिल्ली है, बेचारी भूखी है। अब अगर मेरा कहने का मतलब ये है भाइयों कि अगर यार घर के बाहर या कहीं भी अगर आपको बिल्ली, कुत्ते कोई भी नज़र अगर आ रहे हैं तो उनको यार अपने हिस्से में से खाना दे दिया करो यार, क्योंकि इनको हम ही लोग खाना खिलाएंगे तभी इनको मिलेगा। बाकी इन लोगों को किधर मिलेगा। आ आ आ आ आ बुरुष्ट का अलबैक यार, अगर इन लोगों को हम नहीं खिलाएंगे इंसान तो इन बेचारे जानवरों को, इन लोगों को कौन खिलाएगा। तो यार जो भी होता है ना, थोड़ा बहुत अपने हिस्सों में से इन लोगों को भी खिला दिया करो यार। अगर नहीं बचता है घर पे तो अपने हिस्सों में से भी इन लोगों को कुछ खिला दिया करो। पानी रख दिया करो डब्बे में, अगर कहीं कुत्ते हैं बिल्ली लोग हैं यार। ये बहुत बहुत सवाब का काम है यार।